दैनिक भारत विचार निर्मी अचूक सत्य बता आकाश एजुकेशनल सर्विसेस लिमिटेड यानी भारतीय सैन्य बोबर कर्मचारी आना सहकार्य करना समझौता करार के एस एल ने भारतीय सैन्य भागीदारी करूँ सद्या जवान निवृत्त सैन्यकर्मी तुटुंबी शैक्षणिक मदत आ कल्याण लाभ दे काम सुरू के लिए समझौता करारा देशभरती एस एल केन्द्र प्रवेश घेणाऱ्या सैन्यांच्या विद्यार्थ्यांसाठी शिष्यवृत्ती आणि खास तरतुदींचा समावेश केला आहे या पत्रकार परिषदेला मेजर डॉक्टर शुभा प्रसाद निवृत्त अधिकारी यांनी प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थिती लाभली होती हाय व्हेरी गुड इव्हनिंग एव्हरी वन माय सेल्फ विनय पांडे आय एम स्टेट हेड फॉर रेस्ट ऑफ महाराष्ट्र टुडे इज व्हेरी प्राऊड अँड इन्स्पिरेशन डे फॉर ऑल ऑफ अस बिकॉज वी सायनिंग ऑफ आय यू विथ द इंडियन आर्मी so uh, with this indian army akash institute is going to facilitate some uh, some scholarship with the to the uh, employee of uh, sorry army army person personnel uh, there are three three category of scholarship very number 100% one, scholarship uh, to the ward of martyrs who sacrifices their life second one is uh, uh, 100% 100% tuition fees waiver for the फॉर द इम्प्लॉय हुट गलेंट्री अवार्ड एंड ट्वेंटी परसेंट मोर डिस एंड द थर्ड वन इज ऑल आर्मी आर्मी एम्प्लॉ हु इज सर्विंग और रिटायर्ड सो दीज कैटेगरी आर गिवेन एज अ स्कॉलर सिट टू द स्टूडेंट्स सो वैन यू टॉक अबाउट इंडियन आर्मी तो हमेशा इन्होंने हमें एक प्राउड का मौका दिया है हमेशा चाहे वो नाइनटीन सिक्सटी फाइव का इंडो पाक वार हो चाहे सेवेंटी वन का वार हो चाहे नाइन्टी नाइन का कारगिल हो चाहे अभी ऑपरेशन सिंदूर हो तो ऐसे लोग जो हमारे लिए सर्व कर रहे हैं बॉर्डर्स पे उनके जो भी रिलेटिव्स हैं उनके जो भी फैमिलीज़ मेंबर हैं उनके लिए एक छोटा सा सपोर्ट है आकाश इंस्टीट्यूट की तरफ से इन द फॉर्म ऑफ स्कॉलरशिप ताकि वो उनके जो ड्रीम्स हैं वो पूरे किए जा सकें नमस्कार